हे दोस्तों, गर्मी आ गई है और इसका मतलब है आम का सीजन। आज हम बनाएंगे एकदम रिफ्रेशिंग और टेस्टी मैंगो लस्सी। बस कुछ आम के टुकड़े, थोड़ा सा दही, अपनी पसंद का मीठा और कुछ बर्फ। अब इसको करेंगे एकदम स्मूथ ब्लेंड। वाह, देखने में ही कितनी लाजवाब लग रही है। थोड़ा सा गार्निश और ये हो गई तैयार। तो आप भी बनाओ यह इजी और मजेदार मैंगो लस्सी और गर्मी को करो कूल डाउन। रेसिपी स्क्रीन पर है, जल्दी से बनाओ और एंजॉय करो। वीडियो को लाइक और शेयर करना मत भूलना। धन्यवाद।